देखो दोस्तों, मैं उसको चालू कर रहा हूँ, सिर्फ हूँ साउंड आता है। देखो अभी चालू करता हूँ, देखो देखो कुछ आता नहीं है, हूँ साउंड आता है, वॉल्यूम भी खोला हुआ है। हेलो दोस्तों, मैंने ये बोर्ड ट्राई किया है चालू करने के लिए, लेकिन चालू नहीं हुआ। कुछ उसमें शॉर्ट सर्किट लगता है। सिर्फ स्पीकर के अंदर हूँ साउंड आता है, कोई आवाज़ स्पीकर में से नहीं आती। और यहाँ से भी कुछ धुआं निकला थोड़ा, यहाँ से डायोड में से। बाकी मैंने तो सब कुछ बराबर किया है, प्लस में प्लस, ग्राउंड में ग्राउंड, माइनस में माइनस लगाया है। यहाँ भी परफेक्ट लगाया, स्पीकर की जगह पर स्पीकर लगाया है। लेकिन कोई आवाज़ नहीं आया। तो दोस्तों, यू कैन सी दिस वन, आप पे देख सकते हो क्या हुआ बॉटम में। ये पूरा यहाँ से जल गया, बड़ा शॉर्ट सर्किट था उसके अंदर। मेरा ट्रांसफार्मर भी पूरा गर्म हो गया। पता नहीं ऐसा प्रोडक्ट क्यों बेचते हैं ये लोग। ये देखो यहाँ से, उसके यहाँ ये पता नहीं कहाँ से क्या हुआ है। मैं आपको दिखाता हूँ उसको निकाल के। यहाँ कुछ गड़बड़ हो गया लगता है। वायर तो मैंने परफेक्ट लगाया था, कोई प्रॉब्लम नहीं था वायर के अंदर तो, लेकिन उसके अंदर को शॉर्ट सर्किट था। यहाँ से थोड़ा स्मोक आया था, यहाँ से ये डायोड है उसके पास से थोड़ा स्मोक आया था यहाँ से। उसके बाद साउंड ही अंदर से नहीं आया, सिर्फ रिले ऑन होता था और कुछ भी नहीं था। तो ये मुझे लगता है यहाँ से ये मॉसफेट जो बोलो वो, देखो ये यहाँ से ऐसा हो गया है। अच्छा हुआ फ्लिपकार्ट से ख़रीदा, रिटर्न भी कर सकते हैं। अगर डायरेक्ट मार्केट से ख़रीदा होता तो बहुत बड़ा प्रॉब्लम हो जाता। पूरा प्रिंट निकल गया है नहीं। तो मैंने आपको ये दिखा दिया कि 3000 रुपये का बोर्ड है, लेकिन कोई मतलब नहीं है उसका। तो मुझे लगता है उसको रिटर्न कर देना पड़ेगा। थैंक यू फॉर वॉचिंग।